वेलकम गाइस, मैं लेके आया आपके लिए न्यू अनदर वीडियो। इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। तो उसको बनाने के लिए कुछ नहीं करना, इस वीडियो को लाइक करना है और वीडियो को पूरा देखना होगा। तो आज की वीडियो अपने करेंगे शुरू, पर उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आप हमारे चैनल पे न्यू है तो आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, अगर वीडियो अच्छी नहीं लगे डिसलाइक करना। तो अपने दोस्तों में भी शेयर करना और कमेंट में जाके जरूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। तो आपको सिंपली अपना एक प्ले स्टोर ओपन कर लेना है, सॉरी एक नहीं, प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। मैं कर लेता हूँ प्ले स्टोर ओपन। सर्च बार में सर्च करना है FDMR। तो मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, मैं कर लेता हूँ ओपन। आपको पहले डाउनलोड करना होगा। अभी आपको सर्च रिंगटोन पे क्लिक करना है, मैं कर देता हूँ सर्च रिंगटोन पे। यहाँ पे अपना नाम डालो, जैसे मैं डाल देता हूँ अमित। तो यहाँ पे जैसे मैं डालता हूँ नीचे आ जाएगी अमित टून। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। अभी मैं 2 नंबर वाले को चला के दिखाता हूँ और सेव रिंगटोन पे आपको क्लिक करना है। तो वीडियो दोस्तों आप रिंगटोन है जो सुन लीजिए। अमित, आपका फोन बज रहा है। दोस्तों रिंगटोन सुन ली होगी और आपको मैं अभी बता देता हूँ, आपको सिर्फ सेव रिंगटोन पे क्लिक करना है और आपकी वीडियो जो सॉन्ग है यानी रिंगटोन है वो सेव हो जाएगा। और एडिट पे करना चाहते हो आप टोन बदल सकते हो। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जाके जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर से कर देना। चैनल पे न्यू चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं एक न्यू अनदर वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।